अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी मशीनें तो देखी होंगी, मगर आज की वीडियो में आपको ऐसी मशीनें दिखाने जा रहे हैं जिनको देखकर आपको अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं होगा। दोस्तों, ये मशीनें घंटों का काम कुछ ही मिनटों में कर देती हैं। इन मशीनों से हमारा वक्त तो बचता ही है, लेकिन इन मशीनों से जो फिनिशिंग आती है इसकी तो बात ही कुछ और है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको ऐसी ही मशीनें बताएंगे जिन्हें देखकर आपकी आंखें दंग की दंग रह जाएंगी। और अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी लेटेस्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बैरल मूवर 5000। दोस्तों, ये मशीन तो बहुत ही कमाल की है। अक्सर आप लोगों ने रोड पर बैरल पड़े तो देखे ही होंगे, जिनसे हमें आगाह किया जाता है कि आगे रोड ब्लॉक है या ख़तरा है। जब ये बैरल ज़्यादा होते हैं तो इनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, वो भी बहुत कम वक्त में। तो बैरल को मूव करने के लिए इस मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे बैरल मूवर 5000 कहते हैं। इस मशीन के आगे टायर्स लगे होते हैं जो इनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में मदद देते हैं और बैरल को बिना गिरे इतनी आसानी से मूव करते हैं, जिससे बहुत सारा वक्त भी बच जाता है। सस्टिको टोर्नाडो। अब बात करते हैं दूसरे कमाल की मशीन की। दोस्तों, ये मशीन दीवारों पर लगे दाग धब्बे, पेंट के निशान और गैर कानूनी लगे पोस्टर को ऐसे साफ करती है जैसे इस दीवार पर पहले कुछ लगा ही नहीं था। यह मशीन एक किस्म की लेज़र टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई है। ये दीवारों पर लगे पेंट को बड़ी आसानी से साफ कर जाती है, इस दीवार को नुकसान पहुंचाए बगैर। यही नहीं, इस मशीन के ज़रिए टाइल में मौजूद गंदगी को भी बड़ी आसानी से साफ किया जा सकता है। द वर्जर। दोस्तों, जब भी किसी रोड को चौड़ा करने की बात आती है तो इसके लिए बहुत सारे मज़दूरों की भी ज़रूरत पड़ती है। यही नहीं बल्कि इसमें बहुत सारा वक्त भी लग जाता है। दोस्तों, ये मशीन बड़ी आसानी से रोड के साथ मौजूद घास को कुछ ही घंटों में सफाई कर देती है। इस मशीन को रोड के साइड वाली जगह को साफ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस मशीन का एक और फ़ायदा ये भी है कि ये मशीन रोड की साइड को भी बड़ी आसानी से काटती है और इस गंदगी को पीछे भी नहीं छोड़ती। मिस्टर मैन होल। जब सीवर का ढक्कन रोड से नीचे चले जाते हैं तो ये रोड बहुत ही खतरनाक बन जाती है और इस रोड पर बहुत सारे एक्सीडेंट भी हो सकते हैं। उन एक्सीडेंट से बचने के लिए और सीवर के ढक्कन को दोबारा से लगाने के लिए काम आती है मिस्टर मैन होल नाम की मशीन। और इसको इस्तेमाल करने से पहले चारों साइड पर अच्छे से रोड को कवर किया जाता है ताकि बाहर इसकी गंदगी ना आए। यह मशीन गोल गोल घूमकर इस ढक्कन को बाहर निकाल देती है, जिसके बाद पुराने ढक्कन हटाकर नए ढक्कन को फिट किया जाता है। और इस बात का लाजमी ध्यान रखा जाता है कि जो नया ढक्कन लगा है वो रोड के बराबर हो ताकि बहुत सारे एक्सीडेंट से बचा जा सके। लोगजम। दोस्तों, आप लोग तो जानते ही होंगे कि लेंटर डालने से पहले सरियों का एक जाल बिछाया जाता है और इस जाल को एक दूसरे के साथ सरिये की तारों से जोड़ा जाता है। अगर इंसान इस तार को जोड़ता है तो 2 से 3 दिन लग जाते हैं, लेकिन ये लोगजन नामी मशीन इस काम को बड़ी आसानी और सफाई के साथ कुछ ही घंटों में कर लेती है, जिससे हमारा वक्त तो बचता ही है। यह मशीन एक बटन दबाने से दूसरे सरिये के दरमियान जॉइंट को एक मजबूत स्ट्रिप के साथ जोड़ देती है। लेकिन आज भी बहुत सारे मुल्कों में इस मशीन को इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि बहुत सारे मजदूरों से काम लिया जाता है, जिससे वक्त तो लगता ही है और साथ साथ हाथों को भी नुकसान पहुंचता है। PCM 2500। ब्लॉकर्स को रोड के किनारे पर बनाना इतना आसान तो नहीं होता, लेकिन जब बात आती है ब्लॉकर्स को गुलाई में बनाने की तो बहुत सारी मशीन पीछे रह जाती हैं। तो उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है PCM 2500 मशीन का। दोस्तों, ये मशीन बड़ी ही आसानी के साथ और बहुत ही कम वक्त में ब्लॉकर्स को गुलाई में बनाती है। यही नहीं, ये मशीन सीधे ब्लॉक्स को भी बड़ी आसानी से बनाती है।
वैक्यूम पावर हैंडी। दोस्तों कंस्ट्रक्शन में कुछ ऐसे काम भी होते हैं जो कि बड़ी सफाई और एक एंगल के साथ करना पड़ता है। हाथ के टाइल को लगाना दोस्तों, छोटी टाइल को तो आम मजदूर भी लगा लेता है, लेकिन जब बात आती है इस तरह की बड़ी टाइल की तो बड़े बड़े कारीगर परेशान हो जाते हैं। तो इस वक्त काम आती है ये मशीन वैक्यूम पावर हैंडी। दोस्तों टाइल को वैक्यूम की मदद से आराम से उठा लिया जाता है और इन टाइल को दूसरी टाइल के साथ बड़ी ही सफाई से लगाया जाता है एक तरकीब से। ये मशीन टाइल को बड़ी ही सफाई से उठाती है ताकि टाइल टूट ना जाए। वाटर जेट। दोस्तों ये मशीन बहुत ही पावरफुल है। इस मशीन का काम पत्थरों को काटने के लिए, शीशे को काटने के लिए और यहाँ तक कि मेटल को काटने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस मशीन से दोस्तों 60,000 PSI प्रेशर के साथ पानी निकलता है, जो बहुत ही ज़्यादा प्रेशर है। ये मशीन आगे से नोकली बनाई गई है और इससे पानी बहुत ही पतला होकर और तेज़ी से निकलता है, जिससे किसी भी पत्थर, चट्टान को और शीशे को और मेटल को आसानी से काटा जा सकता है। और दोस्तों एक और मज़े की बात, कुछ मेटल फैक्ट्री वाले इस मशीन की मदद से मुख्तलिफ गाड़ियों की चीज़ें डिज़ाइन करते हैं, क्योंकि ये वाटर जेट मशीन बहुत ही बड़ी जगहों पर काम करती है, वो भी बहुत ही सफाई के साथ। ग्रैब एंड ड्राइव। दोस्तों ये मशीन खेतों में लकड़ियों को लगाने के काम आती है और बहुत ही आसानी के साथ ये लकड़ियों को ज़मीन में गाड़ देती है। ये 3 से 4 लोगों का काम बहुत ही आसानी के साथ कर लेती है। पहले ये मशीन ज़मीन में सुराख की हुई जगह पर लकड़ी रखती है और इसके बाद ज़मीन में एक हिसाब से ये प्रेशर डालती है। और दोस्तों ये मशीन ज़मीन से लकड़ियों को दोबारा निकालने के काम भी आती है। जिपर ट्रक। दोस्तों ये मशीन बहुत ही ज़्यादा काम आती है जब टनल बनाए जाते हैं। अगर ये जिपर ट्रक ना होता तो टनल बनाना बहुत ही मुश्किल था और टनल बनाने के लिए कई महीने भी लग जाते, लेकिन जिपर ट्रक इस काम को बहुत ही आसानी से करता है। टनल की मोटी टाइल्स लगाने से पहले जहां टनल्स बनाना होता है इस जगह पर इस ट्रक को खड़ा कर दिया जाता है और फिर कारीगर इन टाइल को सांचे के जरिए एक्सक्यूटर की मदद से लगाते हैं। फिर जैसे ही टनल तैयार होना शुरू हो जाता है तो इस ट्रक को आराम से बाहर निकाला जाता है। दोस्तों कंक्रीट के बने हुए ये ब्लॉक टाइल बाहर नहीं आती, इसलिए जिपर ट्रक की साइड में ये टाइल्स लगाए गए हैं कि जब टनल मुकम्मल हो जाए तो ट्रक को बाहर निकाला जाए तो इस वक्त ये ब्लॉक टाइल्स ना गिरें। रहवर लेगी ड्रोन। दोस्तों सेवरिन में लगाई गई कई पैप को खड्डों में डालना काफ़ी ही ज़्यादा मुश्किल होता है। कई सारे मुल्कों में आज भी इस काम के लिए JCB का इस्तेमाल किया जाता है और इन खड्डों में पैप लगाने के लिए JCB को धक्के मार मार के अंदर धकेला जाता है, जिसकी वजह से कभी कभी पैप टूट भी जाते हैं। लेकिन दोस्तों ये मशीन बहुत ही आसानी के साथ इन पैप को उठाकर आराम से खड्डों में दूसरे पैप के मुंह से लगा देती है और ये मशीन पैप को टूटने भी नहीं देती और काम भी काफ़ी कम वक्त में कर देती है। तो दोस्तों ये थी बहुत ही कमाल की मशीनें जो घंटों और कई दिनों का काम बहुत ही आसानी से कर देती हैं। ये मशीनें अगर हमारे मुल्क में आ जाएं तो क्या ही बात होगी। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सी मशीनें अच्छी लगी कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।